अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम जी, खैरियत से। आज आपसे ये सवाल है हमारा कि क्या केला और चावल छोटे बच्चों में फ्लू, नज़ला, ज़ुकाम, खाँसी ये इसका सबब बन सकते हैं? एक्चुअली केला और चावल दोनों बहुत ही ज़रूरी ग़िज़ाएँ हैं और इनका खांसी, नज़ला या फ्लू करने में कोई किरदार नहीं है। ये फ्लू खांसी या ज़ुकाम आमतौर पे वायरल इन्फेक्शंस या एलर्जीज़ की वजह से होते हैं, केले और चावल से ये दोनों चीज़ें नहीं। लेकिन डॉक्टर साहब, हमें तो ये बाकायदा सिखाया जाता है घरों में कि केला और चावल अगर आप देंगे बच्चों में ख़ास तौर पर ठंडे मौसम में तो फ्लू, खाँसी इस तरह की चीज़ें बहुत ज़्यादा बढ़ती हैं। हाँ, ये वाक़ई ये अक्सर पेरेंट्स आते हैं और ये बात करते हैं कि डॉक्टर साहब केला हमने बंद कर दिया है, चावल हमने बंद कर दिए हैं। एक्चुअली केला और चावल इन दोनों थिक ग़िज़ाएँ हैं, मतलब थोड़ी थिक ग़िज़ाएँ हैं और इनकी थिकनेस की वजह से जब ये गले से ये ग़िज़ाएँ गुज़रती हैं तो बलगम की हरकत ज़्यादा हो जाती है, जिससे थोड़ी बहुत खाँसी बढ़ी हुई महसूस हो सकती है। लेकिन ये उनकी उनकी उनके टेक्सचर या उनकी थिकनेस की वजह से होता है। इनका करने में कोई किरदार नहीं है और हुँ। इसलिए क्योंकि ये दोनों बड़ी ही अहम ग़िज़ाएँ हैं, इसलिए वो बलगम की हरकत बढ़ने की वजह से आप इनको रोक नहीं सकते। आप को ये दोनों चीज़ें बच्चों को ऐसी सूरत-ए-हाल में नहीं रोकनी चाहिए। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो आप थिक ग़िज़ाएँ कह रहे हैं तो क्या ये बच्चों को फिर देनी चाहिए या देनी चाहिए तो फिर किस फ़ॉर्म में हमें देना चाहिए? हाँ, ये बहुत अहम सवाल है। जी, बिल्कुल देनी चाहिए। चावल और केला दोनों उन ग़िज़ाओं में शामिल हैं जो कि आसानी से हज़म होने वाली ग़िज़ाएँ हैं, तवानाई का एक भरपूर ज़रिया है और देने का तरीका ये हम डिस्कस कर लेते हैं। इम्पोर्टेंट ये बात है कि आपने केला बच्चे को इस तरह से देना है कि अच्छा-सा नरम मसला हुआ केला हो और ठंडा ना हो। अगर आप बच्चे को फ्रिज से निकाल के केला दे रहे हैं तो चांसेज़ यही हैं कि ठंडक की वजह से वो कोई साइड इफ़ेक्ट प्रोड्यूस आप नॉर्मल टेम्परेचर पे रख के अच्छा-सा मसल के जैसे आपके पास अगर बच्चा है 6 माह से 12 माह का, तो उसे आप 3 से 4 चम्मच केला दे सकते हैं, तकरीबन आधा केला तक। छोटे बच्चे में 2 चम्मच और जो जी। साल के करीब है तकरीबन आधा केला तक आप अच्छा-सा नरम मसला हुआ और साल से बड़े बच्चे में आप 1 केला दे सकते हैं। हाँ, अगर आप मिकदार बहुत ज़्यादा करेंगे, तो उसमें चांसेस होते हैं कि मैदा भरने से थोड़ा बहुत हुँ। रिफ्लक्स हो, वापस उसका कुछ हिस्सा आके साँस की नाली को इरिटेट करे जिससे बच्चे को खाँसी हो। तो मिकदार जो मैंने बताई उसके मुताबिक रखें और मिकदार के साथ उसका टेक्सचर थोड़ा नरम होगा तो आपका बच्चा ईज़िली उसको डाइजेस्ट कर लेगा और कोई उससे साइड इफ़ेक्ट नहीं होंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, इससे रेलेवेंट ये क्वेश्चन है कि क्या दमा वाले बच्चों को भी ये चीज़ें हम इस्तेमाल करवा सकते बिल्कुल जी, दमा वाले बच्चे को भी मैंने जैसे पहले सर ज़िक्र किया कि ये दोनों बहुत ही ज़रूरी ग़िज़ाएँ हैं। दमा वाले बच्चों को भी ये चीज़ें मना नहीं है, हैं? उनको भी देनी चाहिए और इनसे ना दमा केले और चावल से होता है और ना दमा केले और चावल से बढ़ता है। अच्छा, ये जो दमा है इसकी तो अक्सर वो अलामात बढ़ नहीं जाती बहुत ज़्यादा जब इस तरह की चीज़ें इस्तेमाल में ना अ, आफ्ताब भाई इसमें मैं पिछला ही असूल मद्देनज़र रखूँगा जैसे कॉमन खांसी रेशे वाला कि ये बढ़ता नहीं है सर, ये एक्चुअली या आपने ज़्यादा मिकदार में दिया फिर नुकसानदेह है या आपने टेम्परेचर ऐसे पे दिया फिर नुकसानदेह है, हुँ। जैसे ठंडे ठंडे टेम्परेचर पे दिया है। लेकिन जब ज़्यादा मिकदार देंगे तो वो रिफ्लक्स करेगा जो दमे की अलामात को बढ़ाएगा और ठंडा देंगे तो उस टेम्परेचर के कुछ जो हुँ। प्रॉब्लम्स हैं उससे रिलेटेड होंगे। लेकिन वो उसकी उस बीमारी को बढ़ा नहीं रहा। आप करेक्ट फॉर्म में, ठीक फॉर्म में हुँ। उसको देंगे। दमा बेसिकली सर साँस की नालियों की सोज़श, साँस की जो नालियाँ हैं उनकी एक एलर्जिक फॉर्म है हुँ, हुँ। और उसका इससे कोई ताल्लुक नहीं है। सो एक इंतहाई ज़रूरी ग़िज़ा है, ये दमा के मरीज़ों को भी दी जा सकती है और इससे दमा बिल्कुल भी नहीं बढ़ता। अच्छा डॉक्टर साहब, क्या कोई ऐसी भी सूरत-ए-हाल है कि जिसमें केला और चावल हमको रोकने चाहिए? अ, कुछ स्पेसिफिक केसेस होते हैं जो बच्चे आफ्ताब भाई फूड एलर्जीज का शिकार हुँ। होते हैं। फूड एलर्जी की अलामत है कि वो बच्चा जब भी केला लेगा, जब भी चावल या कोई भी लाइक नट्स हैं, कोई भी ग़िज़ा का ऐसा जुज़्व है जिससे वो एलर्जिक है, उसकी अलामत डेफ़िनेट होती हैं सर। वो ऐसा होता है कि बच्चा बिल्कुल आपका अदरवाइज़ ठीक है, अचानक से वो चीज़ कंज़्यूम की
लेकिन जैसे ही वो चीज़ खाई उसके बाद शदीद खांसी शुरू हो गई, सांस की तकलीफ, पेट का दर्द, उल्टियाँ, जिस्म पे धब्बे बन जाना। इसे कहते हैं फूड एलर्जी। वो उससे उस गज़ा से एलर्जी है। ये ग़िज़ाओं से भी होती है, ये दवाइयों से भी होती है। ऐसी स्पेसिफिक एलर्जी के केस में, यस, ये किसी भी ग़िज़ा से हो, वो केला हो, चावल हो, कोई भी ग़िज़ा हो, ऐसी ऐसी सूरत हाल में जो चीज़ ये प्रॉब्लम्स कर रही है, उन चीज़ों से परहेज़ लाज़मी करना चाहिए। जी, बहुत ज़बरदस्त डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच। वेलकम सर।